BL काकड़वाल म्यूजिक बाय BS स्टूडियो तालाब का। कोई को दिल टूटे जी की छोरा कैसी आवाज आवे जे, कैसी आवाज आवे जे। किया वाणी तकलीफ पावे तेरे कोई को दिल टूटे जी की छोरा कैसी आवाज आयो, कैसी आवाज आवे थे। तू तो तेरा दिल की बात बता, तेरी क्यों वो उठान पे रागे, क्यों वो उठान पे रागे। लफ्ज़न पे राखी रही तू तो तेरा दिल की कोई का दिल को देरे दे सुना बहुत रो आसान थोड़ी से, तेरो आसान थोड़ी से। तेरे मोहब्बत से पनान तो थोड़ी से दिल को तेरे दे सुना वो तेरो आसान थो आयो, तेरो आसान थोड़ी जे। छोरी मोन ले रे प्यार की दिखा किनारा पे छोड़ गिरो, और किनारा पे छोड़ गिरो तो। एरिया आयो किनारा पे
तोए चावा सूरी जान दर्द सुयात मिले गो दर्द सुयात मिले गो लफड़ो तू गेले गो रही मोकू तोए चावा सो जान दर्द सुयात में आयो दर्द सुयात मिले गो। यह बेहतरीन सुपरहिट प्रोग्राम BL काकरवाड़ मीणा गीत यूट्यूब चैनल की ओर से पेश किया जा रहा है। इस एल्बम के गायक कलाकार BL काकरवाड़, उनके मोबाइल नंबर 9983 74 32 80, भीम सिंह चौराछा, उनके मोबाइल नंबर 8426 00 45 48, BL नोपरा, शिवराज मीणा दौलतपुरा। इस एल्बम में विशेष सहयोग दिया है श्री अनोपरा, उनके मोबाइल नंबर 8036 46 418, हंसराज मीणा अनोपरा, उनके मोबाइल नंबर 9060 55 14 84। इन दिल की रे बेचैनी बड़ बातों याद सुरेश की आवे, याद सुरेश की आवे। तेरा कार छोरा के आवे बेचैनी बड़बासो याद सुरेश के आयो, याद सुरेश की आवे। Music by BS Studio Talaga. याद करे रे क्यों रोई री अब मोए बोल जा क्यों ने, अब मोए बोल जा क्यों ने। तेरी सुरेश खेरियो थे तो मेरे ही पागल याद करे रे क्यों रोवे अब क्यों बोल जा आयो, अब मोए बोल जा क्यों मैं। BL काकरवाड़ मीणा गीत यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। दोस्तों लाइक, सब्सक्राइब, शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। This is BL style.